खाली बर्तन सबसे तेज आवाज करता है। ओम नमः शिवाय। शिव बोले भंडारी, मैया पार्वती की जय हो। हर हर महादेव। खाली बर्तन क्या होता है? गिर जाए तो कितनी आवाज देता है। लेकिन ऐसे ही है जैसे जिनकी बुद्धि कम होती है ना, मतलब जो किसी के लिए सोचते नहीं है, वो सिर्फ अपने आप के बारे में ही सोच के आगे बढ़ते हैं। तो वो क्या होता है, सिर्फ झूठी डींगे मारते हैं, झूठी शान पट्टी दिखाते हैं। क्या वो कामयाब हो जाएंगे? वो भी एक खाली बर्तन की तरह खोखले होते हैं। ऐसे इसीलिए इन छोटी छोटी बातों को ध्यान मत दीजिएगा। जुबान हमेशा मीठी रखो, कभी भी जुबान में कड़वाहट ना लाओ। जैसे ही आपने अपनी जुबान में कड़वाहट ले ली, बहुत कुछ खत्म हो जाता है। कोई फायदा नहीं है कड़वाहट लेके आने का। जैसे ही जुबान में कड़वाहट आती है, रिश्ते टूट जाते हैं। अगर कोई कारोबार शुरू किया है तो उसमें भी निराश होना पड़ता है, क्योंकि आपने कुछ सोचा ही नहीं, कुछ समझा ही नहीं। जो मन में आया वो बोल दिया। जैसे खाली बर्तन खटकता है, वैसे ही ज्यादा कड़वी जुबान रखने वाले और फालतू बोलने वाले लोगों की कोई वैल्यू नहीं होती। अगर अपनी वैल्यू बनाना चाहते हो तो एक चुप 100 सुख होता है। शांति से काम लीजिएगा। चलिए चलते हैं, मिलके जयकारा बोलते हैं। ओम नमः शिवाय। शिव बोले भंडारी, मैया पार्वती की जय हो। हर हर महादेव।